जाएगा। का हो रजनीश, का देखा तारा हो? अरे दीपू, क्या हाल चाल है भाई? बहुत दिनों बाद मिले हो। अति सुंदर है ना? वाह तिवारिया, गाड़ी डायरेक्ट निकल रही निकल आएगी, पता नहीं रोड के स्टीयरिंग इतनी स्मूथ है। हाँ गाड़ी चलाई तो कैसा वाला नहीं।
रह दो। क्या हाल चाल है पांडे जी? धनंजय सिंह भाई, क्या हाल चाल है? नमस्कार।
तो पब्लिक में ज़्यादा है ना, कम बोली रोड पर आती लाइट नहीं रहती नॉर्मल धुआं कहे कि चढ़ा दे नहीं बात है। तयार साडी पण हवी. शिवाय गणेशोत्सवासाठी सफेद सलवार कुर्ता तसंच बाप्पांच्या पूजेकरता सोहळं पण हवा. आणि हे हाँ दिलीप जी, कैसे हैं आप?
सत्य प्रकाश जी, सतेंद्र जी,